अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं थोड़ा मेज़बान मोहम्मद आसफ खिची और तमाम दोस्त उम्मीद करना सब ठीक ठाक होंगे जी। अज जनाब दोस्तों वास्ते लैके आए IMT बुल पावर 577 76 हाउस पावर फॉर सेल 2018 मॉडल है जनाब। और दोस्तों अगले टायरें दे नवे ने, पिछले टायर तकरीबन 13 आने ने। कलर भी जनाब इंदा 14 आने है और इंजन भी 14 आने है। और दोस्तों नंबर इन जनाब नहीं लगा हुआ, खुले पेपर है। 76 हॉर्स पावर है और सारा ट्रैक्टर जनाब 14 आने है। मतलब है कि दोस्तों क्लच प्लेट ट्रैक्टर की बदली हुई है और कोई चीज़ ट्रैक्टर की नहीं बदली हुई, किसी जगह पर चाबी भी नहीं लगी हुई। सारा जैनियन खूबसूरत ज़बरदस्त ट्रैक्टर। बैक हिस्सा बिल्कुल साफ, टोपा शोपा हर चीज़ जैनियन। समान जनाब इन हुक छत बंपर यानी कि सारा समान लग्या हुआ है। और दोस्तों इनकी डिमांड है जनाब 11.5 लाख रुपए। डिमांड 11.5 लाख रुपए। और अगर कोई दोस्त लेना चाहे तो जनाब बहुत प्यार मोहब्बत हो जाएगा जी। ट्रैक्टर दे दिता जाएगा दोस्तों ने। नाल दोस्तों मैं माजरत भी कराँगा कि वीडियो मैंने व्हाट्सएप मसूल हुई है। कैमरे का रिजल्ट कुछ लो दिया और जिस तकरीबी दोस्त को तुम देख रहे हो दोस्तों चैनल के बारे राय और वीडियो के बारे वीडियो में लाइक जरूर किया करो, कमेंट्स जरूर किया करो, क्योंकि साढ़े कमेंट्स नाल मेरा हौसला बढ़ता है और मेरा दिल चाहता है कि किसी मैंने राय दो मैं थोड़े वास्ते की करा या चैनल में आप अगे किवें चलाना। तो दोस्तों इस नंबर को जनाब पता कर सकते हो। इस ट्रैक्टर के बारे डिटेल भी लै सकते हो, मजीद पोस्ट कर सकते हो। और लोकेशन दोस्तों है बखीरपुर गोरपालपुर जिला उतर। इस वीडियो के नाल ही जनाब अपने भाई आप दो इजाज़त इंशाअल्लाह जी। जिंदगी रही तो फिर मिलेंगे अगली वीडियो में। तमाम दोस्तों का शुक्रिया जी जोड़े दोस्त पाकिस्तान के बाहर मेरा चैनल वाच करते हैं, मैंने पसंद करते हैं। और जोड़े पाकिस्तान के अंदर मेरा चैनल वाच करते हैं, मैंने पसंद करते हैं और मैंने कमेंट करते हैं प्यार करे। तो तमाम दोस्तों दोबारा प्यार करा इंशाअल्लाह मिलते हैं अगली वीडियो ना। अल्लाह ने कुर्बान रब रखा जी जींदे बच्चे।